हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है जमाल खान और ये जो आप देख रहे हैं सामने ये है XUV 500 की बेल्ट टेंशनर किट। तो इसमें दोस्तों एक फैन बेल्ट होती है, 3 आइडलर पुली होती हैं और एक होता है बेल्ट टेंशनर जो बेल्ट ऑटो टेंशनर भी कहलाता है। तो ये सभी पार्ट जो है हमने महिंद्रा के ओरिजिनल यहाँ पर एक तरफ लगा लिए हैं और आपको दिखाने के लिए कि कभी भी अगर फैन बेल्ट जो कभी ख़राब होती है तो उसके साथ में कई बार ये सभी पूरी किट भी बदलना पड़ती है। तो जैसा कि मैं सबसे पहले आपको दिखा रहा हूँ, ये है महिंद्रा की ओरिजिनल फैन बेल्ट। तो इसका महिंद्रा का पार्ट नंबर भी यहाँ पर लिखा हुआ है और बेल्ट का भी पार्ट नंबर लिखा हुआ है 6PK 2245 और ये ओरिजिनल महिंद्रा की फैन बेल्ट है और इसका पार्ट नंबर वगैरह यहाँ पर इस पैकिंग में आई है। तो इसका पार्ट नंबर और इसकी MRP प्राइस भी इस पर लिखी हुई है। तो ये हो गई महिंद्रा की ओरिजिनल फैन बेल्ट और बाकी यहाँ पर ये रखी हुई इसकी तीनों आइडलर पुली और एक बेल्ट टेंशनर जो बेल्ट एडजस्टर भी कहलाता है। ये रहा इसका बेल्ट एडजस्टर। तो ये भी महिंद्रा का ओरिजिनल है दोस्तों और इसका भी पार्ट नंबर और इसकी MRP प्राइस मैं आपको दिखाता हूँ। और ये XUV 500 का है और इसको बदलने की ज़रूरत कब पड़ती है वो भी बताऊँगा अभी आपको। तो सबसे पहले इसकी MRP प्राइस मैं आपको यहाँ पर दिखा दूँ। ये इसकी MRP प्राइस डिब्बे पर लिखी हुई है और उसका पार्ट नंबर भी ओरिजिनल महिंद्रा का लिखा हुआ है। तो ये सभी पार्ट क्योंकि महिंद्रा के ओरिजिनल मंगाए हैं हमने। और ये जो दोनों पुली हैं, ये दोनों छोटी वाली पुली हैं जो इस पैकिंग के अंदर आई हैं और ये दोनों छोटी पुली हो गई और बाद बराबर में रखी हुई है। एक लगती है इसमें बड़ी वाली पुली। तो ये बड़ी वाली आइडलर पुली है, एक बड़ी लगती है, 2 छोटी लगती हैं। तो बड़ी वाली का पार्ट नंबर दिखाता हूँ आपको यहाँ पर। ये यहाँ पर इसका पार्ट नंबर और MRP प्राइस इस डिब्बे पर लिखी हुई है। एक डिब्बे में 1 पीस आता है ये। और ये छोटी वाली जो है ये भी एक डिब्बे में 1 आता है, लेकिन ये 2 पीस लगते हैं XUV 500 में। तो कभी भी अगर आपको ये किट बदलना पड़ती है तो किट बदलने के लिए आपको ये मान के चलिए कि बेल्ट जो है वो तो रबर का पार्ट है। तो कई बार ऐसा होता है 1 लाख किलोमीटर चलने के बाद में ये स्लिप मारने लगती है, आवाज़ करने लगती है, तब भी उसको बदलना पड़ जाता है। और कई बार ये अगर ठीक ठाक चल रही है तो 2 लाख किलोमीटर तक भी चल जाती है। मैंने बहुत सारी XUV में 2 लाख किलोमीटर के बाद में फैन बेल्ट और इसके बेल्ट एडजस्टर और ये तीनों पुली को चेंज किया है। और दोस्तों अगर कभी आपकी गाड़ी की फैन बेल्ट अगर कभी रास्ते में टूट जाती है और आपको पार्ट नंबर नहीं पता है तो महिंद्रा का पार्ट नंबर तो ये रहा जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। बाकी महिंद्रा के अलावा अगर आपको मान लो महिंद्रा की बेल्ट नहीं मिलती है तो और कंपनी जैसे गेट्स कंपनी है, फैनर है और भी बहुत सारी कंपनी है। तो उसका नंबर ये है 6PK 2245। अगर इस नंबर से आप मांगेंगे दुकानदार से 6PK 2245 नंबर से मांगेंगे तो आपको फैन बेल्ट आसानी से मिल जाएगी हर जगह पर। कुछ गाड़ियों में ऐसा होता है दोस्तों, चलते चलते अचानक से कभी स्टीयरिंग थोड़ा हार्ड होने लगता है या फुल स्टीयरिंग काटने पे चिर चिर की आवाज़ आने लगती है। तब उस कंडीशन में क्या होता है, बेल्ट के ऊपर के जो ग्रिप हैं जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर पार्ट नंबर भी लिखा हुआ है। बाकी इसमें जो ग्रिप जो दाने दाने बने हुए हैं ना, ये जब खराब हो जाते हैं, घिस जाते हैं, तब भी बेल्ट जो है स्लिप मारने लगती है और बेल्ट जो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ की आवाज़ करने लगती है। उस कंडीशन में समझ में नहीं आता कि बेल्ट ख़राब है या कि क्या ख़राब है। तो बेल्ट तो ख़राब होती है दोस्तों, उसके साथ में कई बार ये तीनों आइडलर पुली और बेल्ट एडजस्टर ये भी ख़राब हो चुका होता है। तो अगर ये पूरी किट अगर आप बदलवा देते हैं तो पूरी किट लगभग 9,500 रुपये के आसपास की MRP प्राइस है इसकी महिंद्रा की ओरिजिनल की। तो पूरी किट अगर आप बदलवा देते हैं महिंद्रा की ओरिजिनल तो ये बदलने के बाद में और अच्छा कारीगर अगर आपको मिल जाता है फिटिंग करने वाला, ठीक से अच्छे से फिटिंग कर देता है, तो वो जो आवाज़ें आती हैं चिड़ की या जो भी दिक्कत होती है वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है ये पूरी किट डालने के बाद में। लेकिन पूरी किट ये ज़रूरी नहीं है कि हर बार 1 लाख किलोमीटर के बाद ही बदली जाए। जो गाड़ियाँ कंपनी से नई आती हैं, मैं फिर बता रहा हूँ आपको, मैंने बहुत सी ऐसी गाड़ियाँ देखी हैं जो 2 लाख किलोमीटर तक चल गई हैं XUV और उसके बाद में जाके मैंने ये बेल्ट की टेंशनर की पूरी किट जो है मैंने बदली है। यानी 2 लाख किलोमीटर तक कंपनी की जो लगी हुई आती हैं उसको मैंने बदला है। बाकी जो मार्केट में हम दोबारा में जो लगाते हैं महिंद्रा का ओरिजिनल, तो वो भी कम से कम 1 लाख किलोमीटर तक तो ये वाली किट चल पाती है बड़े आराम से। तो ये पूरी किट बदलने के बाद में बेल्ट से रिलेटेड इंजन में जो आवाज़ आती है, चिड़चिड़ की जो आवाज़ आती है, बेल्ट स्लिप निकालती है, स्टीयरिंग भी कई बार हार्ड होने लगता है। तो ये पूरी समस्या का समाधान यही है कि पूरी किट अगर आप चेंज करा देंगे तो ये समस्या पूरी तरह से आपकी कार के अंदर की ख़त्म हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को लाइक करें। हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ दोस्तों घंटी वाला जो बटन है उसे भी प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और दोस्तों इस वीडियो को आगे भी शेयर करें ताकि छोटी सी काम वाली जानकारी आगे भी और भी लोगों तक पहुँच सके और लोगों की हेल्प हो सके। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखें। तब तक के लिए टाटा बाय बाय।